अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल है? ठीक हो? उम्मीद करदा सब दोस्त ठीक होणगे। अच्छा, साडी नवी वीडियो हारवेस्टर मशीनां ते वर्कशॉप्स मशीनां तैयार हो रही हैं। अच्छा दोस्तों, वीडियो देखने तो पहले चैनल सबसक्राइब तो लाइक ज़रूर कर दो ताकि नवी वीडियो थोड़े तक पहुँच जाए। अच्छा, वीडियो एंजॉय करो जी। माशाल्लाह कटर का काम हो रहा है। रील नवी तैयार हो रही है स्पैरी वाली लवाडा दी ना। पहले ओरिजिनल जी रील सी वो ख़त्म कर दी है तो स्पैरी वाली रील तैयार की है। किट का काम हो रहा है। मशीन नवी तूड़ी तो तैयार की है, इस गलों किट भी नवी तैयार हुई है। बिच दे कोई फंक्शन वगैरह किए जा रहे हैं। मेरा दोस्त असैम्बली में लगे है, असैम्बली की सैटिंग हो रही है। देखो जी माशाल्लाह नवा डब्बा लाया मशीन नूं। 30-50 मशीन है, एयर कंडीशन मशीन है। अल्लाह करे खैर पहली दफ़ा तूड़ी तो चलेगी पाकिस्तान दे विच। ते आ मशीन खड़ी है जी लवाडा, ओरिजिनल कटर दे विच खड़ी है। 36-50 पहले का डब्बा लगे हुआ है। इनू रंग रुंग तो कोई नहीं किया है, अल्लाह करे सीजन चलावांगे बाद च रंग करांगे। फिलहाल सीजन सिर दे उत्ते बस थोड़ी दोस्तों की दुआ चाहिए। अल्लाह रखे खैर सीजन दे विच मशीन चलेगी। है पहली दफ़ा पाकिस्तान तूड़ी दे, पहले पाकिस्तान कोई नहीं चली अजे तक। इधर कटर वाली पट्टी झांक हो रही है जी, नवी छुट्टियाँ लाइया। अच्छा दोस्तों, चैनल सबसक्राइब तो लाइक लाजम कर दो ताकि नवी वीडियो थोड़े तक पहुँच जाए। ओके, अल्लाह हाफिज़।